कहते हैं। ये देखें, ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का घास है। इसको सारे जानवर ही खाते हैं, बकरियां, भैंसें, गाय। नाज़रीन, ये कपास के खेत हैं। ये हमारे अपनी ज़मीनें हैं, उसमें जो कपास की काश्त की हुई है वो है। नाज़रीन, ये भी एक घास की किस्म है। ये इसको बाजरी कहते हैं। ये भी जानवरों के लिए, जो हमारा कैटल फार्म है यहाँ, उसके लिए ये काश्त किया हुआ है घास जानवरों के लिए। ये नाज़रीन, ये हमारी गधा गाड़ी है। इसको जो है माल के जानवरों के घास और उनकी गोबर उठाने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं। अदा कितना की दिवे नहीं गधा क्या था चोखा घा कपी पई। अच्छा, ले चोखे रखी पियो। यो ले लेना वाला ज़ियारत करा असा को, असा ले लें को वाला देखो हैं। अच्छा चलो, एक घा चावा वाला जरा सा को ले लें दिखा वाला। ठीक है, इनको टोर हाँ जरा किवें टुर दे। स्पीड ये गधा गाड़ी जो है ना स्पीड में जा रहा है। ये भाग पड़ा है, ये बहुत स्पीड में जा रहा है। नाज़रीन, ये टोका मशीन चल रही है। ये जो हमारा कैटल फार्म है, जानवरों के लिए घास की कटाई हो रही है। ये नाज़रीन, जो गधा रेडी पे घास लिए है, तो घास की कटाई करके ले आए। ये अब बकरों को डाल दिया है। ये जो हैं बकरे, ये नुकरे बकरे रखे हुए हैं भाई ने। ये जो है पहाड़ी बकरा है। ये पहाड़ी बकरा रखा हुआ है। इसके अलावा ये जो हैं बाकी और जानवर भी हैं। ये गाय है। ये देखें, ये घास की कटाई जो करके लेके आए थे। ये जानवर जो है घास खा रहे हैं बड़े मज़े से। ये देखें जी, ये घास। ये बड़ी गाय है।
ये नाज़रीन ये जो है बछड़ा है जिसको वेड़ा गाबा बोलते हैं। ये देखो ये देसी गाय है, ये रेजन वाली गाय है, नीचे घास खा रही हैं। नाज़रीन ये भैंसें हैं, इनको नहलाना है, ये मटी मटी हुई पड़ी हैं नीचे। ये भी गाय है और वो गाय वो वेड़ा आगे देसी किस्म का, ये सहीवाल की गाय है। इनके पानी पिलाने की जगह है। ये हमारा केटल फार्म है, देख रहे हैं। ये जो जानवर भाई ने रखे हुए हैं, ये इधर से भैंसें आ जाती हैं, ये आगे गाय, ये गाय होगी। ये सब जानवरों के जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो हैं। ये जो है बकरे, ये पहाड़ी बकरा, ये छोटा बकरा, नुकरा जो है, ये बड़ा होटल बकरा है, ये भी होटल बकरा है। ये कुर्बानी के लिए रखे हुए हैं, कुर्बानी फिर इनको ज़िबा किया जाएगा, इनको भी कुर्बानी पे ज़िबा किया जाएगा। ये मोटा बकरा, ये देखें ये घास के साथ लड़ाई कर रहा है, ये घास के साथ लड़ाई कर रहा है। ये हमारे केटल फार्म की वीडियो अख्ताम पसीर हुई। नई वीडियो के साथ इंशाल्लाह मिलेंगे। ये देखे इस गांव में जो है ना, ये बच्चे भी रखे हुए हैं। ये इस वक्त जो है ना लड़ने की पोजीशन में है। हाँ तो झाड़ झाड़ क्यों लाते बहन, क्या वजह है, इनमें क्या मताम है? हाँ तमाशा तो देखो मेरा लिखन ये देखें जी बतखें मजे कर रही हैं। ये बतखें यहाँ मुर्गियाँ भी हैं नाज़रीन, ये मुर्गियाँ भी फिर रही हैं गाँव में। ये मुर्गियाँ और भी हैं मुर्गियाँ, लेकिन वो भी इस वक्त नज़र नहीं आ रही किधर गई हैं। ये देखिए ये मुर्गियाँ भाग रही हैं, ये मुर्गियाँ भाग रही हैं, मुर्गियाँ भाग रही हैं, ये मुर्गियाँ भाग रही हैं नाज़रीन। ये भी देखें ये मुर्गी भाग रही है। ये बतखों ने शोर मचाया हुआ है। ये देखें जी बतखें बड़े डिसिप्लिन के साथ चल रही हैं। ये मुर्गियां भी, वो मुर्गा ये गुस्से में है इस वक्त।
अंडे ॾियनि का न अजन कहने बाहर नहीं यो वड्या या क्या बच्चे छचे के नहीं